آج کا پروگرام ہے آرٹ کے حوالے سے. یہ وہ عمل ہے جس کے ذریعے ہم اپنے خیالات, اپنے احساسات کینوس کی مدد سے لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں. آرٹ کی بہت ساری اقسام ہیں, لیکن ہم اس پروگرام میں بات کریں گے پینٹنگ, مصوری اور رنگوں کو کیسے استعمال کیا جائے. فائقہ اوپل آرٹسٹری میں ایک بہت بڑا نام ہے. آئیے ان کے ایگزیبیشن میں چلتے ہیں, ان سے کچھ جانیں گے اس بارے میں, اور آرٹ اینڈ ڈیزائن کالج کی پرنسپل سے بات کریں گے, ان کے اسٹوڈنٹ سے بات کریں گے کہ آرٹ کے ذریعے ہم اپنی زندگی میں کیسے بدلاؤ لا سکتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے. موجود ہیں اورنا ڈیزائن ہاؤس میں, اور ہمارے ساتھ ایک ویل نون آرٹسٹ ہیں فائقہ اوپل. ان سے ہم لوگ پوچھیں گے ان کے آرٹ ورک کے بارے میں. واٹ از دا تھیم آف یور آرٹ ورک؟ تھیم از ویری سمپل, فیلیسٹی اس کا تھیم ہے. سمپلی میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ میں نے رنگوں کو محسوس کیا ہے, میں نے خوشی کو محسوس کیا ہے, اور جو میں نے محسوس کیا ہے میں نے اپنے ویورس کے سامنے رکھ دیا ہے تاکہ وہ بھی اس چیز کو محسوس کریں. تو فیلیسٹی مین انٹینس ہیپینیس. تو میرا مقصد تھا کہ میں, مجھے اللہ نے خوشی دی ہے, اللہ تعالیٰ سب کو خوشیوں سے نوازے, اور سیکنڈلی اگر میں نے یہ پینٹ کیا ہے تو خوشی ہم سے دور نہیں ہے, خوشی تلاش کرنے کی بھی ضرورت نہیں, خوشی ہمارے بہت قریب ہے, بس دیکھنے والی نظر چاہیے. وہ خوشی ہم پھولوں سے بھی لے سکتے ہیں, وہ خوشی ہم اپنے بچوں کی چہکار سے بھی لے سکتے ہیں, وہ خوشی ہم برش کی ایک اسٹروک سے بھی لے سکتے ہیں. تو میرا میسج خوشی ہے اور فیلسٹی میرا سبجیکٹ ہے. میں نے آپ کے سارے آرٹ پیسز تو دیکھے ہیں, اور اس میں میں نے ایک کنسسٹینسی دیکھی ہے کہ سارے وہ گھوم رہی ہیں لڑکیاں اور جھوم رہی ہیں. واٹ از دا انسپریشن بہائنڈ؟ اگر آپ اپنے اندر جھانکیں نا, جب کوئی انسان بہت خوش ہوتا ہے تو اس کے اندر ایک ایسی ہی فیلنگ ہوتی ہے کہ وہ اندر سے اتنا وہ انوالو ہوتا ہے اپنے سیلف میں کہ وہ اندر کی جو فیلنگ ہے نا, وہ میں نے اس طریقے سے ڈیٹیکٹ کی ہے کہ وہ جھومتی گاتی جہکا لڑکیاں آپ کو نظر آئیں گی. یہ انٹرنل فیلنگ جو ہے جو میں نے کینوس پہ دی ہے لڑکیوں کے وائبرنٹ اسٹروکس کے ساتھ, کلرفل کپڑوں کے ساتھ, ان کے ڈانسز موومنٹ کے ساتھ. I have seen the colors are very vibrant اور بہت لائولی پکچرز ہیں ساری. کیا تھیم آپ نے, کیا میڈیم یوز کیا ہے اس کو پینٹ کرنے میں؟ سارا کا سارا کام ایکریلک بیسڈ ہے. میں چونکہ یو کے میں رہتی ہوں تو پہلے تو میں واٹر کلر میں کام کرتی تھی, لیکن چونکہ لاسٹ ایئر میں نے واٹر کلر ایگزیبیشن کی, دین آئی ریئلائز کہ یہاں پر میں ایک زمانے میں بڑے بڑے اسکیل کی اسی طرح سے کرتی تھی, مغل مینیچر اسٹائل میں ڈانسنگ فگر کرتی تھی. آئی ریئلائز کہ میں تو اپنے سبجیکٹ سے بہت 10-12 سال سے پیچھے ہوں. سو وین آئی گاٹ بیک ٹو یو کے آئی تھاٹ کہ مجھے اب واپس سال سوا سال بعد جب بھی جانا ہے تو مجھے ایک ایسا سبجیکٹ پینٹ کرنا ہے جو میں پہلے کرتی تھی, جو کہ ہمارے کلچر کا حصہ ہے, لیکن وائبرنٹ کلرس کے ساتھ اور لائیولی اسٹروکس کے ساتھ. سو میں نے وہ کیا ہے. اوکے, ایز اے پروفیشنل آرٹسٹ آپ یہاں کے بگنرس کو, یوتھ کو کیا آپ بتا سکتی ہیں کہ ہاؤ کین دے بی سو پرفیکٹ؟ بات یہ ہے کہ کسی بھی جگہ میں سکسیز کا کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے. شارٹ کٹ سے آپ ٹیمپرری سکسیز لے سکتے ہو, ان دا لانگ رن وہ کچھ بھی نہیں ہے. گریجولی گریجولی محنت کریں, اللہ تعالیٰ خود بخود سکسیز دیں گے. مجھے سالوں سال ہو گئے ہیں کام کرتے ہوئے. میں نے گریجویشن کی, پوسٹ گریجویشن کی, میں نے کئی سال یہاں پڑھایا, وہاں پڑھا, بہت کچھ کیا, بہت کام کیا, لیکن میں سوچوں کہ میں 30 سال پہلے یا 20 سال پہلے کیوں نہیں اس لیول پہ پہنچ گئی, کیونکہ وہ میرا رائٹ نہیں تھا. رائٹ بنتا ہے جب آپ محنت کرتے ہو, گریجولی گریجولی آپ اوپر آتے ہو. وہ کنسسٹنسی جو ہوتی ہے نا, وہ آپ کے کام میں ہونی چاہیے اور وہی آپ کو اوپر لے کے جاتی ہے. تو یگسٹر اور کمنگ جنریشن کے لیے یہ ہے کہ شارٹ کٹ نہیں, پلیز محنت کریں, اللہ تعالیٰ سکسیز دے گا انشاءاللہ. آپ یو کے میں رہتی ہیں, اور یہ بتائیے کہ وہاں پہ اور یہاں پر کیا کمپیرزن ہے؟ یہاں اسٹیٹ اپنے آرٹسٹ کو کس طرح سے اون کرتی ہے یا کیا ایسوسیشن ہے ان کی؟
यहाँ पर भी बहुत काम हो रहा है आर्ट और आर्टिस्ट लोगों के लिए. बहुत सारी आर्ट गैलरीज हैं और बहुत सारे फेस्टिवल्स होते रहते हैं, चाहे गवर्नमेंट लेवल पे हों चाहे प्राइवेट लेवल पे हों. लोगों को, आर्टिस्ट लोगों को मैंने देखा है कि कहीं ना कहीं प्लेटफॉर्म मिल रहा है काम अपना शो करने के लिए. जाहिर है जब आर्टिस्टों को प्लेटफॉर्म मिलेगा अपना काम दिखाएंगे तो ही अपने आप को रिकग्नाइज करा सकते हैं ना, अपने आप को सामने ला सकते हैं. सो प्लेटफॉर्म है, चांसेस भी हैं. जरा ये है कि अवेयरनेस की कमी है, लोग जो हैं जरा अलर्ट रहें और जब भी कोई मौका मिले उसको जाया ना करें. ट्राई टू गेट इनटू इट, खुद एक्सप्लोर करें और चांसेस हैं वहाँ पर भी. इसी तरह से चांसेस हैं बहुत ज़्यादा अगर आप काम कर रहे हैं तो आपको सिर्फ पेंटिंग नहीं करनी है. अगर आप आर्टिस्ट हैं आजकल के ज़माने में, चाहे आर्टिस्ट वहाँ रहता हो या यहाँ रहता हो, आर्टिस्ट ऑल इन वन होता है. अपना प्रैक्टिकल लेके चलना है, अपना बिजनेस लेके चलना है, सोशल मीडिया लेके चलना है, अपनी मार्केटिंग लेके चलनी है और मोस्ट ऑफ ऑल के ट्रेंड क्या है, कैसी चीज़ों को लेके जाना है, कहाँ कहाँ क्या क्या प्लेटफॉर्म है, क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, ये सारी ये बहुत ज़रूरी है अपना एक मकाम बनाने के लिए. हमारे साथ हैं डॉक्टर खालिद महमूद जो पंजाब यूनिवर्सिटी में आर्ट डिपार्टमेंट के एचओडी भी रह चुके हैं, बहुत ही वेल नोन आर्टिस्ट हैं, इनसे बात करते हैं. सर, ये आप फाइका ओपल की आर्ट एग्जीबिशन में मौजूद हैं, क्या कहेंगे उनकी आर्ट पीसेस के बारे में? इसमें मैं जो मेन चीजें जो कहना चाहता हूँ ना वो ये है कि इन्होंने मेनली फीमेल फिगर को पेंट किया और ये बड़ा ही इन वे बड़ा मुश्किल सब्जेक्ट है आर्टिस्ट के लिए, क्योंकि फीमेल फिगर में इस तरह के कर्व्स आते हैं जिनको ऑर्डिनरीली एक आर्टिस्ट जो है वो कामयाब नहीं होता सही तरीके से. पाकिस्तान में बड़े ही कम आर्टिस्ट हैं जिन्होंने फीमेल फिगर जो है वो इस तरीके से पेंट की हों कि उसके साथ बड़ी लिबर्टी ले ली. तो फाइका ओपल का जो प्लस पॉइंट है वो ये है कि जब आप फिगर देखते हैं तो फिगर के अंदर आपको एक हद तक रियलिज्म तो नज़र आती है, लेकिन इन्होंने एनाटॉमी जो है ना उसको इतना साइंटिफिकली नहीं लिया जो कि रियलिस्टिक आर्टिस्ट लेते हैं. रादर इन्होंने ये किया है कि फिगर को थोड़ा सा डिस्टॉर्ट करके अपनी जो एक फीलिंग है और वो जो डांस का रिदम है ना, दैट हैज बीन कन्वेड वेरी सक्सेसफुल. और ये जो जंप हो रहा है लेडीज का, इसके साथ साथ आप ये देखें कि शी हैज नॉट कन्फाइंड हर सेल्फ कि अपने आप को चंद एक कलर में अपने आप को बांध ले. कलर के अंदर भी इसने लिबर्टी ली है और जो फ्लो है, जिस तरह इसका जो सर के ऊपर चादर है या दुपट्टा है वो जिस तरह से घूम के जा रहा है, तो यहाँ पे दो चीज़ें शो होती हैं, एक तो मूवमेंट ऑफ द फिगर और दूसरा इमोशनैलिटी किसी हद तक आर्टिस्ट की, जिस तरह से वो यूं फ्लो करके उसने ब्रश स्ट्रोक को लगाया है. और जब उसके बाद आगे आए तो जो लोअर पोर्शन है शी हैज़न्ट ट्राइड के भी इसकी एनाटॉमी के लिए इसकी लेग्स को एक्सप्लेन किया जाए या कुछ इस तरह, बल्कि इनफैक्ट इतना ज़्यादा कलर लिबर्टी के साथ लगाए हैं इधर और उधर और जिस तरह होते हैं अनअबेटेड बड़े फ्रीडम के साथ ब्रश स्ट्रोक लगाए हैं, जिससे ये है कि वो जो डांस का रिदम है और जो उसका जिस्ट है उसको कवर करने में बड़ी कामयाब हो. मैंने फाइका की सारी पेंटिंग्स को देखा है, ऑलमोस्ट उन्होंने सारे कलर्स को यूज किया है. व्हाट डू यू थिंक के कलर्स और आर्ट हमारी जिंदगी में कितनी इम्पोर्टेंट है? आम तौर पर जो आम लोग हैं उनको ये एहसास नहीं होता कि जिस तरह की लाइफ में वो जा रहे हैं उसके अंदर उनके जो कलर अपीयरेंस है वो क्या है. ये एक आर्टिस्ट ही होता है जिसको हर चीज के अंदर कलर नजर आता है. तो दिस इज व्हाट शी हैज डन, शी बीन सीइंग द कलर और वो जो कलर है
दो तरह के आते हैं, एक तो वो होता है कलर जो सामने नजर आता है, एक वो कलर होता है जो जिंदगी के अंदर अपने अंदर एहसास होते हैं। वो एहसास जो इमोशनल एलिमेंट होता है वो कलर से ही शो होता है। तो वो वाले कलर जो है, अगर आप ज़रा ज़रा इससे एरिया को आप डिस्कस करेंगी तो इसके अंदर उसकी इमोशनैलिटी, उसके अंदर जो जिंदगी के असासात चलते चलते पैदा होते हैं वो किसी हद तक आपको नज़र आएंगे जो कि आम आदमी को नहीं नजर आते। तो इतना कलरफुल होना बहुत कामयाब कोशिश है। सर आपका क्या कहना है कि इतने नेगेटिव एनवायरनमेंट में, इतने डिप्रेस्ड एनवायरनमेंट में आर्ट किस तरह से एक पॉजिटिव मैसेज कन्वे कर सकती है? देखें, अब ये बड़ा मुश्किल सा सवाल है। जब हम अपनी एनवायरनमेंट देखते हैं, हमारी सोशल कंडीशन, हमारी रिलीजन, हमारा पॉलिटिकल सेटअप, ये सारी चीज़ें मिल मिला के एक आम आदमी के लिए जो चीज़ रह जाती है वो डिप्रेशन ही होता है आम तौर पे। तो ये एक बड़ा पॉजिटिव स्टेप है कि ये मोहतरमा अपने उससे हट के तो इन्होंने वो वाली चीज़ शो की है कि कुछ हिस्सा इनकी ज़िंदगी का ज़रूर कलरफुल होगा। तो वो जो कलरफुल है वो इनसाइड उनके अंदर है जो कि यहाँ बाहर आए हैं। हैं डॉक्टर शुमाइला हनीफ, ये यहाँ पर आर्ट एग्जीबिशन में आई हैं। इनसे जानते हैं कि क्या इंस्पायर किया इनको आर्ट के बारे में। एंड दे वर वेरी फिनोमिनल एंड वेरी ब्यूटीफुल। जो सबसे अच्छी खूबसूरत बात है कि साउथ एशियन वुमेन को उन्होंने डिपिक्ट किया है, और हमारा जो म्यूजिक है लाइक फ्लूट और हर सतार उसको भी पेंटिंग्स में डाला है, जो बहुत खूबसूरत बात है। कुछ पेंटिंग्स में डांस भी है जो बहुत खूबसूरत लग रही है और हमारे कल्चर को, ज़्यादातर बाकी साउथ एशियन को डिपिक्ट करता है। सो दे वेरी ब्यूटीफुल एंड वेरी वाइब्रेंट कलर, सो वेरी लाइवली पेंटिंग्स। अच्छा ये बताएं कि हमारी जिंदगी में आर्ट की कितनी इम्पोर्टेंस है, मतलब एज अ आर्ट लवर आप क्या देखती हैं कि कितनी अहमियत होनी चाहिए आर्ट की हमारी जिंदगी में? हर एक की अपनी सोच है। मेरे लिए पर्सनली आर्ट एक सूदिंग एनवायरनमेंट देता है। इफ़ यू आर सराउंडेड बाय ब्यूटीफुल पेंटिंग्स तो आपको बहुत रिलैक्स करता है और सूदिंग एनवायरनमेंट देता है। लेकिन हर एक की अपनी पसंद नापसंद होती है। मोस्टली लोगों को आर्ट इसलिए पसंद लगता है कि घर सारे दिन की टेंशन स्ट्रेस, देन दे फील रिलीफ जब वो अपनी आर्ट कलेक्शन इस तरह देखते हैं। क्या मैसेज देना चाहेंगी यंगस्टर्स को, बिगिनर्स को आर्ट के हवाले से? इस तरह की एग्जीबिशंस बहुत अच्छी और फ्रीक्वेंटली होनी चाहिए टू प्रमोट आर यंग आर्टिस्ट्स, और हमारे अपने लोगों को पता चले कि हमारे इतने खूबसूरत आर्टिस्ट हैं जो इतनी खूबसूरत पेंटिंग्स करते हैं विच आर नॉट लेस देन एनी अदर आर्टिस्ट जो बाहर के हैं। सो आई वुड रियली एडवोकेट कि इस किस्म की एग्जीबिशंस हम आए और करें टू सो दैट हमारी प्रमोशन हो फॉर आर यंग आर्टिस्ट। الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله I
اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة टेनी बट साहब मौजूद हैं जो कि बहुत ही वेल नोन आर्टिस्ट हैं इनसे हम पूछते हैं कि क्या चीज इनको यहाँ लेकर आई है अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम ये बताइए कि फायका उपल के एग्जीबिशन में एज अ आर्टिस्ट आपको क्या चीज लेकर आई है यहाँ पे मुझे जो इसके कलर है ना और फायका ने जो कलर यूज किए हैं वो मुझे यहाँ पे खींच के लेके आए जो इसकी पेंटिंग में मैच्योरनेस है जो कलर है ये सारे हमारे पंजाब के कलर है और ब्राइट कलर है सारे और ये मौसम भी अच्छा है आगे बाहर आने वाली है और सारे बाहर के अच्छे प्यारे कलर हैं और ये मुझे तो बहुत ज्यादा अट्रैक्ट किए ये कलर्स और ये आर्ट्स हमारी जिंदगी में क्या अहमियत रखती है देखें जी कलर के बगैर तो कुछ भी नहीं और आर्ट ही है तो उसमें कलर्स भी हैं सब कुछ भी है अगर जिंदगी से आप कलर निकाल लें तो जिंदगी फीकी पड़ जाती है तो एक आर्टिस्ट है वो उसके अंदर जो कलर है वो ही कलर उसके बाहर आते हैं जो उसका मूड है तो वो जैसे शायर है वो शायरी के जरिए अपना एक्सपीरियंस बयान करता है इसी तरह आर्टिस्ट है वो अपने एक्सपीरियंस बयान करता है और अपना शेयर करता है लोगों से अपने जो उसके ख्याल आते हैं या जज्बात हैं उसके वो शेयर करते हैं और कलर काफ़ी करते हैं कि आर्टिस्ट भी काफ़ी करते हैं मूड अच्छा है तो थोड़ा अच्छे कलर लग जाएंगे अगर थोड़ा सा मूड सैड है तो थोड़े डल कलर लगेंगे यंग आर्टिस्ट को क्या मैसेज देंगे आप उनके लिए मैसेज यही है कि कॉपी मत करें आजकल तो वो कंप्यूटर का दौर है सारा तो लेकिन दुनिया में सारा जो हाथ से काम किया जाता है उसकी वैल्यू है तो मेहनत करें स्टडी करें ज़्यादा से ज़्यादा आर्टिस्ट को पढ़ें तो मेहनत करें और आगे जाएं अपना एक मकाम बनाएं तो बीच में कोई रास्ता नहीं है ऊपर या नीचे या ऊपर बस मेहनत करें बस हमारे साथ यूनिवर्सिटी ऑफ आर्ट एंड डिजाइन के कुछ स्टूडेंट्स हैं हम इनसे बात करेंगे इनके बनाए हुए आर्ट पीस के हवाले से मेरा नाम हारून मलिक है ये मेरे टीम मेंबर्स हैं जिन्होंने इस प्रोजेक्ट पे काम किया है बेसिकली ये टाइपोग्राफी की असाइनमेंट है टाइपोग्राफी में होता ये है कि आपने बेसिकली किसी फॉन्ट को
लेना होता है और उसको उसके मुताबिक यूटिलाइज करना होता है कि आप किस तरह कमर्शियली यूज कर सकते हैं. सो हमने ये वर्ड यहाँ पे यूज किया है डूड. डूड बेसिकली थोड़ा सा कैची है, 2020 चल रहा है तो डेट्स व्हाई. और इसको हमारा जो चैलेंज था मेन वो ये था कि हमने इसे काफी आउटस्केल करके बनाया. बाकी आपके सामने आप देख सकते हैं. अच्छा ये बताइए कि आपका इस एक्टिविटी में क्या पार्ट था? इनिशियली इसका स्केच बनाया और जो इसको आउटस्केल करना था वो बताया और पेंट वगैरह और ऑल ओवर डूडलिंग में बराबर का काम किया सबके साथ. बताइए कि आर्ट कितनी इम्पोर्टेंट है या किसी की जिंदगी में हम लोग कलर्स को किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं? जब आर्ट को आप जान लेते हैं तो आपके लिए हर चीज में डिटेल नजर आने लग जाती है. हर कलर आपके लिए इम्पोर्टेंट होना लग जाता है. नेचर हर चीज में आपको आर्ट ही दिखाई देने लगता है. जो आप कुछ देख नहीं सकते ना, जैसे कोई आर्ट से रिलेटेड नहीं है तो वो नहीं जान सकता कि बहुत कुछ है नेचर में जानने के लिए. मेरे पास कुछ स्टूडेंट्स हैं यूनिवर्सिटी ऑफ आर्ट एंड डिजाइन में और इनसे पूछते हैं इनके आर्ट पीस के हवाले से. बेसिकली ये कॉन्सेप्ट ये है कि कोर्टयार्ड की हमारी एंट्रेंस है तो हमने पहले रॉ मटेरियल इकट्ठा किया, फिर हम सारे ग्रुप मेंबर्स ने इसको मिलकर असेंबल किया और फिर इसको यहाँ पे हम इंस्टॉल कर रहे हैं. तो इंस्टॉल करने के बाद ये बेसिकली एंट्रेंस होगी, इसके अंदर से लोग गुजरेंगे और ये बस कोर्टयार्ड की एंट्रेंस है. कैसा प्रोफेशन है? एक परसेप्शन है कि बाकी प्रोफेशन को पजीराई मिलती है और बहुत ज्यादा एक्सपोजर मिलता है, आर्ट्स को इतनी एम्पावरमेंट नहीं मिलती आर्टिस्ट को, उसके बारे में क्या कहेंगे? ये पहले हम कह सकते थे कि मतलब आर्ट को इतना रिकग्नाइज नहीं करते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं होता क्योंकि अब एग्जीबिशन और बहुत सारे आर्टिस्ट ऐसे, जैसे अभी ये लाहौर बिनाले हो रहा है तो इसमें यह है कि बहुत सारे जो आर्टिस्ट हैं बाहर के यहाँ के उनको बहुत ज्यादा रिकग्निशन मिल रही है. तो इसलिए मेरे ख्याल में अब ये चीज बहुत कम होगी. हाँ पहले था कि जरा पेरेंट्स भी करते थे कि अब जी बच्चे आर्ट्स पढ़ेंगे या कोई इस टाइप की, लेकिन अब वो चीजें बहुत कम हो गई हैं क्योंकि जैसे जैसे लोगों को पता चल रहा है तो वो इस चीज में काफी ज्यादा आ रहे हैं. साथ हैं डॉक्टर अहमद बिलाल जो कि बहुत एक्सपीरियंस टीचर हैं यूनिवर्सिटी ऑफ आर्ट एंड डिजाइन में. सर ये बताइए कि आर्ट एंड डिजाइन को आप आजकल के दौर में कैसे देखते हैं? बेसिकली अब ये जो नई दुनिया है इसके अंदर आर्ट एंड डिजाइन एक तो पुरानी शक्ल थी जिसमें पेंटिंग है और कुछ डिजाइन की मैनुअल डिजाइन था, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता आपने देखा कि डिजिटल के ऊपर शिफ्ट होता चला गया और जब डिजिटल के ऊपर शिफ्ट हुआ तो फिर और कई फील्ड्स हैं वो हमारे सामने आते हैं. जैसे आजकल सोशल मीडिया मार्केटिंग एक बिल्कुल नई चीज है जो इससे पहले नहीं थी. और इसी तरह जब हम देखते हैं गेमिंग इंडस्ट्री देखते हैं तो उसके अंदर हम देखते हैं कि पूरा वीडियो गेम्स से इवॉल्व होता हुआ इस वक्त जो एप्स आपकी हैं और जो नई एक शक्ल है उस सबके अंदर फाइन आर्ट्स जो है वो इन्वॉल्व है. और आर्ट एंड डिजाइन के यही स्टूडेंट्स हैं हमारे जो जाके यहाँ पे काम कर रहे हैं. मेरी अपना भी जो काम है वो ज्यादा इस तरफ है कि जिस तरह भी जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और डिजिटल मीडिया जहाँ पे मिलते हैं आपस में, वहाँ पर नई शक्ल कुछ निकलती हैं अलूम की, और वो जो नई शक्लें हैं अलूम की वो अब इसमें इनकॉर्पोरेट करने की ज़रूरत भी है और वो भी रहा है ये. लेकिन मेरा ख्याल है ज़्यादा कॉन्शियसली अब जब इसको ऐड करेंगे हम अपने सिलेबस में और अपनी काम के अंदर, फिर हम देखेंगे कि ये ज़्यादा कनेक्ट होगा सोसाइटी के साथ भी और ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ बनेंगी जॉब की भी. इस तरह से ये अब मॉडर्न शक्ल है इसकी. नदीम आलम मौजूद हैं जो कि आर्ट हिस्टोरियन हैं. आइए इनसे बात करते हैं. बहुत कदीम जमाने से ये आर्ट चलती आ रही है, तब से लेकर अब तक इसमें क्या रिवाइवल आया है, क्या इनोवेशन इसमें आई है, बताइए. ये आर्ट बुनियादी तौर पे खास तौर पे फनून लतीफा के हवाले से मैं बात करूंगा. ये बनीनो इंसान के जो बहुत शुरू के जरिए इजहार हैं उनमें से एक है और इसकी अहमियत इस लिहाज से भी रही है कि इंसान ने जो जो जिंदगी में हासिल किया या जो उसने दूसरों के साथ शेयर करना चाहा उसने उसको तस्वीरों के जरिए से सबसे पहले गारों में दीवारों पे पेंट किया, कुछ ने उसे पत्थरों में तराशा और अपने उस इजहार को जिसे कहना चाहिए अवामी बनाया. ये इवन कह लें कि किसी भी लिखी हुई तहरीर से भी पहले का एक्सप्रेशन है और इसीलिए इसकी अहमियत भी बहुत ज्यादा है क्योंकि तहरीर एक खास अरसे के बाद
دم توڑ دیتی ہے. 400 سال، 1000 سال، 2000 سال، بہت ساری اس وقت ایسی تحریریں موجود ہیں یا ایسے ٹیکسٹ موجود ہیں جن کو پڑھا نہیں جا سکتا، جس طرح ایجپٹ میں ہے یا آپ کے موہنجودڑو میں کچھ ایسے آرٹیفیکٹس ملے ہیں. لیکن امیج یا تصویر خود ہی بول دیتی ہے کہ وہ کیا ہے. اگر پرندہ ہے تو وہ صدیوں بعد بھی پرندہ ہے، اگر وہ کوئی برتن ہے تو وہ صدیوں بعد بھی برتن ہے. اس کے لیے کسی خاص علم کا ہونا ضروری نہیں، وہ آپ کی استھیٹکس اور آپ کی جو بصارت ہے اس کے ذریعے ہی آپ تک کمیونیکیٹ کر جاتی ہے. پہلے زمانے میں بھی بنیادی طور پہ اظہار کے لیے ہی آرٹ کو استعمال کیا گیا، اور آج بھی اظہار کے لیے ہی استعمال ہو رہی ہے. ہاں، اس میں مختلف جہتیں آ گئی ہیں، مختلف لیئرز آ گئی ہیں. مثلا جو ریسنٹلی خاص طور پہ 20ویں صدی میں ہم نے آرٹ کو جس طرح سے دیکھنا شروع کیا ہے، وہ اس کا نفسیاتی پہلو ہے، جسے سائیکولوجیکل ایکسپریشن بھی کہا جاتا ہے. اور اس ذریعے سے ہمیں پتہ چلا کہ آرٹ انسان کے بہت قریب بھی ہے، اور اس کے جسے کہنا چاہیے ایک جبلت میں شامل ہے. جس طرح آپ چھوٹے بچے کو کوئی رنگ دے دیں یا کوئی چیز دے دیں، وہ فوراً نقش و نگار بنانا شروع کر دیتا ہے. اس کے لیے خاص ٹریننگ کی ضرورت بھی نہیں ہے اس کو. ہاں، اکیڈیمک آرٹ میں جس طرح ہم انسٹیٹیوشنز میں پڑھاتے ہیں، ان کو ایک خاص تربیت دی جاتی ہے. یہ بالکل اسی طرح ہے کہ انسان آواز کے ساتھ پیدا ہوا اور اسے خاص ٹریننگ کے بعد اس نے اس کو گائیکی میں تبدیل کر دیا. اسی طرح لکیریں اور رنگوں کی پہچان کے ساتھ ہم پیدا ہوئے ہیں، ایک خاص ٹریننگ کے بعد اس میں سے کچھ لینڈ اسکیپ آرٹسٹ نکل آتے ہیں، کچھ سکلپچرز نکل آتے ہیں، کچھ خطاط نکل آتے ہیں، کوئی سیرامسٹ نکل آتا ہے. لیکن وہ اسی طرح ہے، رنگوں اور لکیروں کی عادت اور ان کی اہمیت یہ کہہ لیں کہ ہمارے ساتھ ہی پیدا ہوئی ہے. پرسیپشن ہے کہ کچھ گنے چنے پروفیشنز کو ہی سراہا جاتا ہے، انہی کو پذیرائی ملتی ہے، لیکن یہ محض ایک خیال ہے. ہم محنت اور لگن سے کسی بھی فن میں اپنا لوہا منوا سکتے ہیں. ہم نے ندیم عالم صاحب سے بھی بات کی، ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ ہم اس پروفیشن کو بھی آگے لے کر چل سکتے ہیں، اور محنت اور لگن سے کیا ہوا کام کبھی رائے گا نہیں جاتا. اسی کے ساتھ اپنی میزبان کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.